إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا وقال تعالى في مقام آخر ووالد وما ولد اللہ رب العالمین کی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت اولاد کی نعمت ہے. جسے اولاد کی نعمت مل گئی وہ یقیناً خوش نصیب ہے, سعادت مند ہے, کیونکہ اولاد یہ دنیا کا سرمایہ ہے, بڑھاپے کا سہارا ہے, آخرت کا ذخیرہ ہے. اور جس آدمی کو اولاد کی نعمت نہ حاصل ہو وہ تڑپ اٹھتا ہے, ہمیشہ ٹینشن اور فکر مندی میں رہتا ہے. اللہ رب العالمین نے اس رشتے کی قسم کھائی ہے جس سے ہم اور آپ اس کی اہمیت کو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اولاد اور والدین کا کیا رشتہ ہے, ان میں کیا اپنائیت اور محبت ہے, ان دونوں کا کیا مقام اور مرتبہ ہے. اللہ رب العالمین نے اولاد اور والدین کی قسم کھائی ہے. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے ووالد وما ولد, قسم ہے والد کی اور اس کی اولاد کی. اللہ رب العالمین نے یہاں پر والد اور اولاد کی قسم کھائی, اور اللہ تبارک و تعالی خالق ہے, مالک ہے, وہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے. وہ جس چیز کی چاہے قسم کھا سکتا ہے, لیکن مخلوق کی قسم کھانے کی اجازت ہماری شریعت میں نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے اولاد کو اور مال و دولت کو زندگی کی رونق, زینت قرار دیا ہے. سورة الکہف کی آیت ہے المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا, یہ اولاد, یہ مال, یہ زندگی کی رونق ہے, زندگی کی زینت ہے. اگر اولاد نہ ہو تو گویا کی گھر اچھا نہیں لگتا ہے, زندگی اچھی سے نہیں گزرتی ہے. اولاد بہت بڑی نعمت ہے. اللہ رب العالمین جسے چاہتا ہے یہ اولاد کی نعمت سے مالا مال کرتا ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یہب لمن یشاء اناثا, اللہ جسے چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے. ویہب لمن یشاء الذکور, اور جسے چاہتا ہے اولاد دیتا ہے, بیٹا دیتا ہے. او یزوجہم ذکرانا و اناثا, کسی کو بیٹا اور بیٹی دونوں کی نعمت سے مالا مال کرتا ہے. ویجعل من یشاء عقیما, اور جسے چاہتا ہے اللہ تبارک و تعالی بانج بنا دیتا ہے, یعنی اس کو اولاد نہیں ہوتی ہے. اگر آدمی کے پاس اولاد نہ ہو تڑپ اٹھتا ہے, بے قرار رہتا ہے, پریشان رہتا ہے, فکر مند رہتا ہے, ہمیشہ ٹینشن میں رہتا ہے. دنیا کی بڑی سے بڑی چیز مل جائے, بڑی سے بڑی دولت مل جائے, عہدہ اور منصب مل جائے, مگر اولاد کی اگر نعمت نہیں ہے تو زندگی میں قرار اور سکون نہیں ہے. بتائیے, انسان کے لیے سب سے بڑا مرتبہ
نبوت کا ہے, رسالت کا ہے. اللہ نے کسی کو نبی بنایا, رسول بنایا, رسالت کی ذمہ داری دی, اس سے بڑا عہدہ اور منصب اس کائنات میں نہیں ہے. مگر بعض نبیوں کو اللہ رب العالمین نے اولاد کی نعمت سے جب محروم کیا وہ بھی تڑپ اٹھے, وہ بھی اللہ رب العالمین سے اولاد مانگنے کے لیے برسوں دعائیں کرتے رہے. سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی زندگی گزر چکی, بڑھاپے کے اثرات نمایاں ہونے لگے, اولاد نہیں ملی, دعا کرتے رہے دعا کرتے رہے, رب حبلی من الصالحین. بعد میں اللہ رب العالمین نے, برسوں بعد اللہ رب العالمین نے انہیں اولاد کی نعمت سے مالا مال کیا. معلوم یہ ہوا کہ نبوت اور رسالت یہ سب سے بڑا عہدہ اور منصب ہے, لیکن اگر نبی کو بھی اولاد نہ ہو تو اس کے ان کے لیے بھی یہ ٹینشن کا باعث ہے, فکر مندی کی باعث ہے. حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام ان کو بھی اولاد نہیں ہوئی, ان کے ہاں ان کی بیوی بانجھ تھی, بڑھاپے کی دہلیز پر سیدنا زکریہ علیہ الصلوۃ والتسلیم پہنچ چکے تھے, دعائیں کرتے رہے اللہ سے مانگتے رہے, اللہ رب العالمین نے انہیں بالکل بڑھاپے میں اولاد کی نعمت سے مالا مال کیا. تو اولاد بہت بڑی نعمت ہے. اللہ رب العالمین نے زندگی کی رونق اس کو قرار دیا ہے, اور اگر یہی اولاد بگڑ جائے, اولاد اگر نافرمان ہو جائے, اولاد اگر بے دین ہو جائے, اس سے بڑی مصیبت دنیا میں کوئی نہیں. اگر جس کی اولاد نافرمان ہو جاتی ہے, باغی ہو جاتی ہے, والدین کہتے ہیں کہ بہتر تھا کہ ہم کو اولاد نہ ہوتی. اللہ رب العالمین نے اولاد کو اور دولت کو فتنہ قرار دیا, آزمائش قرار دیا. انما اموالکم واولادکم فتنہ, بے شک یہ تمہارا مال, تمہاری دولت, تمہاری اولاد, یہ تمہارے لیے فتنہ ہے, یہ آزمائش کا سامان ہے. اور یہ جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولاد کو, بیویوں کو دشمن قرار دیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم, اللہ رب العالمین کہتا ہے مومنوں بے شک تمہاری بیویاں اور تمہاری اولاد یہ تمہارے دشمن ہیں. کیا مطلب ہے آیت کا؟ یعنی اگر اولاد میں بغاوت آ جائے, نافرمانی آ جائے, بے دینی آ جائے, نافرمانی آ جائے, وہ ماں باپ کے احترام کو نہیں سمجھنے والے بن جائیں, یا بیوی نافرمان بن جائے, بے دین ہو جائے, تو پھر اس صورت میں یہ بیویاں, یہ اولاد, یہ انسان کے لیے مصیبت ہے, یہ دشمنی ہے, یہ بہت بڑی, بہت بڑا فتنہ ہے. تو اللہ رب العالمین نے جس کو بھی اولاد کی نعمت سے مالا مال کیا ہے, بڑی ذمہ داری بنتی ہے. اولاد کی نعمت اگر نہیں ملی تو ذمہ داری سے بچے, لیکن اگر اللہ رب العالمین نے اولاد کی نعمت سے مالا مال کیا ہے تو ذمہ داری بڑھ گئی ہے, بہت بڑی ذمہ داری ہے. یہ اولاد, یہ ہماری جنت بھی ہے, ہمارے لیے جہنم بھی ہے. کیا مطلب ہے؟ اگر یہ اولاد کو, اور اپنی اولاد کو ہم نے دیندار بنایا, اپنی ذمہ داری کو محسوس کیا, اور اس کے جو حقوق تھے اس کو کما حقہ ادا کیا, تو یہی اولاد ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, یہی اولاد ہمارے لیے زندگی کی رونق ہے. اور اگر ہم نے اپنی اولاد کو دیندار نہیں بنایا, اور ان کی صحیح تربیت نہیں کی, ان کا حق ادا نہیں کیا, ان کے حقوق کو پامال کیا, تو پھر اگر ہم نے اپنی اولاد کی صحیح تربیت نہیں کی, بے دین ہو رہے ہیں, نافرمان ہو رہے ہیں, باغی ہو رہے ہیں, بے نمازی ہو رہے ہیں, دین اور عقیدے سے دور ہو رہے ہیں, تو یقیناً ایسی اولاد بہت بڑی مصیبت ہے. اور ہم اگر اس کو کنٹرول نہیں کر پا رہے ہیں اور سکھا نہیں پا رہے ہیں اور اپنی اولاد کی تربیت نہیں کر پا رہے ہیں, تو پھر یہ ہماری اولاد ہمارے لیے جہنم بھی ہے. اللہ اکبر. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی اسی لیے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے مسلمانوں تم اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. جہنم کی آگ سے بچانا ہماری اور آپ کی بڑی ذمہ داری ہے. دنیا میں بہت دیکھا گیا, محسوس کیا گیا کہ والدین بیٹوں کی صحت کے تعلق سے بڑے فکر مند ہیں. بچوں کو, اولاد کو اچھے سے اچھا کھانا,
अच्छे से अच्छा कपड़ा और उनके लिए रिहाइश का इंतजाम, मकान का इंतजाम, घर का इंतजाम, शादी ब्याह का इंतजाम, सारी दुनिया की जाहिरी पर जाहिरी चीजें, इसके हम बड़े फिक्रमंद होते हैं और उसकी तैयारी के लिए बरसों मेहनत करते हैं। लेकिन बच्चों के अंदर दीनदारी आ जाए, बच्चों की दीनी तरबियत के लिए हम और आप इसमें जरूर कोताही के शिकार हैं। ये समाज गवाही दे रहा है, ये मुआशरा इसकी तस्दीक कर रहा है कि आज समाज में, मुआशरे में जो दीनी बेरहरवी है, नौजवानों की जो बेरहरवी है और जो फहाशी और उरियानत की जो सैलाब बरपा है और बेदीनी और लादीनियत का फितना बरपा है, औरतों में बेहिजाबी का फितना है, इसकी वजह क्या है? हम और आप हैं, हम और आप हैं, इसकी वजह हम हैं। अगर हर बाप, हर सरपरस्त अपनी जिम्मेदारी को महसूस करे और अपनी औलाद की अच्छी तरबियत करे, दीनदार बनाए, दीन सिखाए, तो हर घर के अंदर इस्लाह का माहौल हो, तरबियत का माहौल हो, दीनी माहौल हो, नमाजों की पाबंदी हो, दीन की पाबंदी हो, शरीयत की पाबंदी हो, तो जाहिर है समाज और मुआशरे में अमन होगा। समाज और मुआशरे के जो बच्चे होंगे वो अच्छे होंगे, उनका अखलाक गवाही देगा। लेकिन अगर आप देखें किसी भी गली से गुजर जाइए, गंदगी है, बच्चों में गाली है, नमाजों से दूरी है, दीन और अदब और अखलाक से महरूमी है, इसकी वजह क्या है? माँ बाप अपनी जिम्मेदारी को सही तौर पे अदा नहीं करते। औलाद की अगर सही तरबियत की जाए, यही औलाद हमारे लिए जन्नत है, और अगर हमने उनकी तरबियत को महसूस नहीं किया, जिम्मेदारी को महसूस नहीं किया, तो यही औलाद हमारी दुनिया और आखिरत की बर्बादी के लिए काफी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्लिम शरीफ की हदीस के अंदर फरमाया कि इज़ा मात अल इंसान इन्क़ता अन्हु अमलुहु इल्ला मिन थलाथ, जब आदमी मर जाता है तो अमल का सिलसिला बंद हो गया। जब तक आदमी जिंदा है, सांस आ रही है, वो नेकी कर सकता है, वो अच्छा काम कर सकता है, इबादत कर सकता है। लेकिन जैसी उसकी रूह निकल गई, जान निकल गई, मुर्दा हो गया, अब वो नेकी नहीं कर सकता है। मगर तीन ऐसी नेकियां हैं, तीन ऐसी इबादत है कि अल्लाह तबारक व तआला नेकियों का दरवाजा खोल के रखा है। औ सदकतिन जारिया, नंबर एक सदक़े जारिया, और इल्म युन्तफ़ु भी, नंबर दो ऐसा इल्म जिससे लोग फायदा उठाएं। जिंदगी में उसने कोई किताब लिखी, किसी की तरबियत की, किसी को दीन सिखाया, तो मरने के बाद उसको फायदा पहुंच रहा है। अव्वल दिन सालिहिन यदउ लह, या उसने अपने पीछे नेक औलाद को, अच्छी जुर्रियत को, पाकीजा औलाद को छोड़ा है। जो बच्चे अपने माँ बाप के हक में दुआ करते हैं, तो ये अमल का सिलसिला बाकी है, नेकी का दरवाजा खुला हुआ है। यहां पर हदीस में आप गौर करें कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरे नंबर पर ये फरमाया कि नेक औलाद को छोड़ा हो। आदमी दुनिया से रुखसत हो गया, उसको औलाद थी, बाल बच्चे थे, बेटियां थी, बच्चियां थी, लड़के थे, उसने अपने बच्चों की और अपनी औलाद की सही तरबियत की, उनको दीनदार बनाया, अखलाक वाला बनाया और सही अकीदे पर उनको बाकी रखा, तो फिर ये मरने के बाद हमारी औलाद की जिंदगी में जो अमल हो रहा है, जो नेक अमल हो रहा है, अल्लाह तबारक व ताला वालिदैन को उनकी तरबियत का अच्छा बदला देगा और उनके अमल का दरवाजा खुला रहेगा, नेकी पहुंचती रहेगी। इसी तरीके से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अचानक बंदे के आमाल को, बंदे के दर्जात को बुलंद कर दिया जाता है। बंदा कहेगा ए रब्बुल आलमीन, मैंने तो ऐसी कोई नेकी नहीं की जिसका इतना बड़ा बदला मुझको मिल रहा है, मेरी नेकियां और मेरी इबादत और मेरी अच्छाइयां तो बिल्कुल वाज़े है, मुझे मालूम है मैंने क्या किया है, लेकिन ये इतना बड़ा दर्जा मुझको कैसे मिल रहा है? अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा तेरे बच्चों के तेरे हक में इस्तग़फार करने की वजह से। औलाद अगर हमने अच्छी छोड़ी है, नेक छोड़ी है, साले बनाया है, वो हमारे हक में दुआ करें, इस्तग़फार करें, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन गुनाहों की मग़फ़िरत जहां करता है, वहीं आखिरत में दर्जात को बुलंद करता है। मालूम ये हुआ कि यही औलाद हमारे लिए जन्नत है, और अगर हमने अपनी औलाद की सही तरबियत न की, यही औलाद हमारे लिए जहन्नम में ले जाने का सबब बन जाएगा। आज हमारे समाज में, मुआशरे में माहौल हम देखें, परखें, मुल्क के बदलते हालात किस रुख पर जा रहे हैं,
ایسے دور سے ہم گزر رہے ہیں جہاں اخلاقی زوال ہے، جہاں بے دینی کا فتنہ ہے، بے حجابی کا فتنہ ہے، نمازوں سے دوری کا فتنہ ہے، دین سے دوری کا فتنہ ہے، ایسے فتنوں کے دور میں ہماری ذمہ داری بڑھ جاتی ہے کہ اپنی اولاد کی حفاظت کریں، ہم اپنی اولاد کی حفاظت کریں، اس دور میں ہماری ذمہ داری بڑھ جاتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو، چھوٹے بچوں کو دین اور عقیدہ سکھاتے تھے، اولاد کی نعمت اگر ملی ہے تو ہماری سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی اولاد کی حفاظت کریں، ان کو دین پر باقی رکھیں، ان کو شریعت پر باقی رکھیں، اور ان کو عقیدہ سکھائیں، دین سکھائیں، بدعات سے روکیں، شرکیات سے روکیں، اللہ رب العالمین کی نافرمانی سے روکیں، انہیں دیندار بنائیں۔ یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ اگر آدمی نیک ہو، اگر آدمی نیک ہو، باپ نیک ہو، سرپرست نیک ہو، تو یقیناً اس کی نیکی کا فائدہ اس کی اولاد کو ہوتی ہے۔ یکا دکا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہاں اولاد بگڑ گئی، نافرمان ہو گئی، اللہ کے ولی کے گھر میں بھی شیطان پیدا ہو سکتا ہے، یہ یکا دکا واقعہ ہے، لیکن عام طور پر جن گھرانوں میں تربیت کا ماحول ہو، والدین سیدھے ہو، اخلاق مند ہو، نرم مزاج ہو، نماز کے پابند ہو، دیندار ہو، صحیح عقیدے اور صحیح منہج کے حامل ہو، تو یقیناً باپ کی نیکی اولاد کو فائدہ پہنچاتی ہے، باپ کی اچھی خوبیاں اولاد کو فائدہ پہنچاتی ہیں، اور اس نیکی کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ان کی اولاد کی حفاظت کرتا ہے۔ سورۃ الکہف ہم پڑھ کر کے آئے، وکانا ابوہما صالحا، حضرت ذوالقرنین اور اس طرح حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور خضر علیہ الصلوۃ والسلام جا رہے تھے، ایک دیوار بالکل گرنے کے قریب تھی اور دو یتیم بچوں کی یہ دیوار تھی، اور اس دیوار کے سائے میں خزانہ دفن تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اور خضر دونوں موجود تھے، خضر علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اس دیوار کو درست کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اعتراض کیا، کہا کہ دیوار درست کیے ہو تو فری میں کیوں کیے ہو، پیسہ لے لو۔ بہرحال لمبا واقعہ ہے، اس واقعے میں جو بتلانا مقصود یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے باپ کی صالحیت کا فائدہ ان کی اولاد کو دیا، خزانے کی حفاظت اللہ رب العالمین نے کیوں کی؟ وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، قرآن کہتا ہے کہ ان کے ماں باپ اچھے تھے، ان دونوں کے والد نیک تھے، ان کی نیکی کا فائدہ ان کی اولاد کو پہنچتا ہے، اللہ رب العالمین ایسی اولاد کی حفاظت کرتا ہے۔ ہمارے اسلاف تہجد میں، قیام اللیل میں، رات کی نمازوں میں جو لرستے تھے، جو تڑپتے تھے، جو دعائیں کرتے تھے اور تہجد کی نماز پڑھتے تھے، ہمارے اسلاف کہتے تھے ہم یہ تہجد پڑھتے ہیں اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کی کامیابی کے لیے، کہ وہ دین پر باقی رہیں، شریعت پر باقی رہیں، توحید پر باقی رہیں، فتنوں سے اور شیطانی حملوں سے ان کی حفاظت ہو، ہم اس لیے قیام اللیل میں لمبی لمبی نماز پڑھتے ہیں۔ ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ تربیت کے ناحیے سے ہم حساس ہوں اور اپنی ذمہ داری کو سمجھیں۔ تربیت کے حوالے سے جو رہنما اصول ہیں، یعنی کیا کریں کہ ہمارے بچوں کی تربیت صحیح ہو، بہت سارے اسباب ہیں، میں نے یہاں تقریباً 12 اسباب کو نوٹ کیا ہے، سرسری طور پر میں اس کو ذکر کروں گا۔ نمبر ایک، تربیت کے حوالے سے سب سے پہلی ذمہ داری کیا ہے؟ ہم جس سے شادی کریں، جو ہماری بیوی بننے والی ہے، وہ نیک ہو، وہ صالحہ ہو، دیندار ہو۔ آج بتائیے، رشتے ہوتے ہیں کیا دیکھا جاتا ہے؟ بس خوبصورت ہونا چاہیے، اس کے پاس اخلاق ہو، عقیدہ ہو، کچھ نہیں، بس خوبصورت ہے، شادی ہو جائے گی، دولت ہے، شادی ہو جاتی ہے۔ رشتے کی بنیاد صالحیت پر ہو، دینداری پر ہو، اس کا ایک الگ ہی فائدہ ہے۔ دیکھیں، دولت جا سکتی ہے اور جائے گی، حسن اور جمال، خوبصورتی آج ہے کل نہیں رہے گی، لیکن دین اور اخلاق اور دینداری اور صالحیت اس دنیا میں بھی رہے گی، اور دنیا میں جو فائدہ ہوگا، نیک اولاد ہوگی، آخرت میں بھی اس کا فائدہ ہوگا۔ لیکن مال ہو، دولت ہو، حسن و جمال ہو، اس سے دنیا میں تو فائدہ ہو سکتا ہے وقتی طور پر، لیکن آج دولت ہے، کل دولت نہیں رہے گی،
कितने ऐसे मालदार है जो वक्त के बड़े बड़े मालदार थे, आज रिलीफ की रोटी खा रहे हैं, आज वो फकीर हो गए, कमजोर हो गए, खस्ता हाल हो गए, कमजोरी आ गई माल के अंदर। आज हुस्न है, जमाल है, आज क्या है, खूबसूरती है, लेकिन वही खूबसूरती 5-10 साल के अंदर खत्म हो जाएगी। लेकिन अखलाक और दीनदारी का जो हुस्न है, जो इसकी सलाहियत है, जो इसकी पुख्तगी है दीनदारी की, यह हमेशा इस दुनिया के अंदर भी बाकी रहेगी और मरने के बाद आखिर भी फायदा पहुंचाएगी। तो तरबियत के हवाले से जो सबसे पहला रहनुमा उसूल है वो ये कि हम शादी ब्याह में दीनदारी को मलहूस रखें। आप देखिए, बीवी हमारी खेती, हमारी बीवी हमारी खेती है। खेती अगर अच्छी ना हो, कितना मजबूत और ताकतवर भी अनाज और दाना डाले, उससे अच्छी फसल नहीं आ सकती। खेती के लिए जरूरी है कि खेती की सफाई हो और वो बंजर जमीन ना हो, जरखेज हो। और अगर जमीन कच्ची है, जमीन नर्म है, या उस जमीन के अंदर खारापन है, नमकीनी जमीन है, उसके अंदर अच्छे से अच्छा पानी क्यों ना डाल दिया जाए और अच्छे से अच्छा अनाज डाल दिया जाए, उससे फसल नहीं आएगी। इसी तरीके से बीवियां हमारी खेती है, अगर वो खेती अच्छी होगी और हम अच्छे होंगे तो औलाद भी अच्छी आएगी, फसल अच्छी आएगी। इसी तरीके से दूसरा जो उसूल है वो ये कि अल्लाह ने औलाद की नेमत से नवाजा है तो हम अपने बच्चे का अच्छा नाम रखें, अच्छा नाम रखें, अंबिया का नाम रखें, सहाबा का नाम रखें, मुहद्दिसीन का नाम रखें, अच्छा नाम। नाम का असर होता है, और तो ऐसा नाम जो शिर्क और बिदात से पाक हो, ऐसा नाम होना चाहिए। आज बहुत सारे लोग सोचते हैं कि हम अपने बेटे का नाम ऐसा रखें जो कयामत तक कभी कोई ना रखे और इससे पहले भी कोई ना रखा हो। गलत है ये। नाम बामाना होना चाहिए, नाम का असर जिंदगी में होता है। नाम अच्छा हो, हमारे अंबिया का, सहाबा का जो नाम है, सहाबियात का जो नाम है, वैसा हम नाम रखें, इस्लामी नाम हो, हमारे नामों से ये झलके कि ये दीनदारी हो, दीनदारी झलके। इसी तरीके से तीसरा उसूल है कि अगर बच्चा है, बेटा है, तो 2 बकरा और बेटी है तो 1 बकरा अकीके में कुर्बान करें, अकीका करें। अल्लाह ने औलाद की नेमत से मालामाल किया है तो शुक्राने के तौर पर हम अपनी औलाद का अकीका करें। बच्चा है तो 2 बकरा या 2 बकरी और अगर बेटी है तो 1 बकरा या 1 बकरी कुर्बान करें। इसी तरीके से तीसरा जो उसूल है वो ये, बच्चों को अकीदा सिखाएं, अकीदा सिखाएं। क्योंकि बच्चों को बचपने में जो सिखा दी जाती है वो कभी खत्म नहीं होती, वो बाकी रहती, पत्थर की लकीर बन जाती है। अगर हमने बच्चों को दीन और अकीदा शुरू में सिखा दिया तो ये जो दुनिया में फितने उठेंगे, अकीदा अगर हमने मजबूत बना दिया है, कोई फितना आए हमारी औलाद बिगड़ नहीं सकती है। दुनिया की मनफात और दुनिया की दौलत और दिया माल दौलत या शादी ब्याह या हुस्न जमाल की वजह से लड़कियों के फितने मुब्तला नहीं होंगे, सिर्फ अकीदा सिखा दिया जाए। अकीदा सिखाने के लिए अगर हमको इसके लिए मोटी रकम की जरूरत पड़ जाए, क्यों ना ट्यूशन लगाना पड़ जाए, तो क्या हमें कुर्बानी देना चाहिए? अकीदा बुनियाद है। जैसे हम इंग्लिश सिखाने के लिए, मैथ सिखाने के लिए, दुनिया की तालीम के लिए हम बड़ी से बड़ी मोटी रकम खर्च करते हैं, उससे कहीं ज्यादा अपने बच्चों को दीन और अकीदा सिखाने के लिए माल की कुर्बानी की जरूरत आ जाए तो बहुत ज्यादा माल कुर्बान कर देना चाहिए, पीछे नहीं हटना चाहिए। क्यों? अकीदा सबसे अहम है। हमने अगर बच्चों को अकीदा सिखा दिया तो वो कहीं भटक नहीं सकते और अपने दीन और अकीदे का सौदा नहीं कर सकते हैं, दुनिया के फितनों से वो आलूदा नहीं हो सकते हैं। अकीदा अगर मजबूत रहा तो सारा सिस्टम और सारा निज़ाम और सारी चीज़ें दुरुस्त होंगे। चौथी चीज़ है बच्चों से लाड और प्यार, बच्चों से प्यार होना चाहिए, उल्फत व मोहब्बत। अगर उनको डांटना हो, पीटना हो, मारना हो तो मारने भी शफकत होना चाहिए। ऐसा नहीं कि गुस्सा आया, मार दिया, हाथ पैर टूट गया, ये तरबियत का गलत मतलब है। तरबियत ये नहीं मतलब मारो, काटो, पीटो, तरबियत ये नहीं है। तरबियत में ये है कि आदमी लाड प्यार भी करे और मौका आए तो मारे भी, लेकिन मारने में हद से आदमी नहीं बनना है, उसके अंदर मारने के अंदर भी शफकत होना चाहिए, नरमी होनी चाहिए। इसी तरीके से गलती पर तंबीह करना, ऐसा नहीं कहा बच्चा है अभी तो बच्चा है अभी छोटा है, बड़ा होगा तो सुधर जाएगा। तरबियत का यही वक्त है।
अभी लोहा नर्म है, जिसे चाहो उसको घुमा दो, जब वो सख्त हो जाएगा, मजबूत हो जाएगा, आप उसको सिखाओगे, वो आपको सिखाएगा। तो बच्चों ही की तरबियत की जाती है, बच्चों ही को समझाया जाता है। देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे तरबियत करते थे, कैसे बच्चों को सिखाते थे। अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु को आपने अकीदा सिखाया, तकदीर पर ईमान लाने का हुनर सिखाया, और आपने उनको अल्लाह की अजमत सिखाई। इहफज़िल्लाह यहफ़ज़का, अरे बच्चे तुम अल्लाह के दीन की हिफाजत करो, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा। और ये भी कहा कि अगर तुमको तुम्हारे खिलाफ सारे लोग इकट्ठा हो जाए, तुमको फायदा नहीं पहुंचा सकते, मगर उतना ही जितना तुम्हारे यहां कोई फायदा लिखा है। अगर दुनिया के लोग सारे लोग तुम्हारे खिलाफ हो जाए, तुमको नुकसान नहीं पहुंचा सकते, मगर उतना ही जितना तुमको नुकसान अल्लाह ने लिख दिया है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों को सिखाते थे, दीन और अकीदा बताते थे, और अगर कोई गलती करता था तो तंबीह भी करते थे। हजरत हसन आए और बच्चे थे और सदकात की खजूर रखी हुई थी, मुंह में डाल लिए, सदका की खजूर है, और अहले बैत के लिए सदका की खजूर खाना, सदका का माल खाना हराम है, मना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे के मुंह से खजूर निकाल दिए और फेंक दिए। ये नहीं कहा अभी तो बच्चा है, यही तो सुधरने का, संवारने का, बनाने की उम्र है। आज बच्चियों को ऐसा लिबास, नीम उरिया परहना लिबास पहनाया जाता है, कहते अभी बच्ची तो है, बड़ी होगी समझ जाएगी। बच्चा बाएं हाथ से खा रहा है, दाएं हाथ से नहीं, अभी बच्चा है, सीख जाएगा, बड़ा हो जान जाएगा। बच्चों को सिखाने की, समझाने की यही उम्र है। अगर वो बोलने के लायक हो गए, समझने के लायक हो गए, यही से तरबियत शुरू होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तरखान पर बैठे थे, उमर बिन अबी सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने बाएं हाथ से खा रहे थे और इधर उधर से खा रहे थे, जो खाने के आदाब के खिलाफ था। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीहत की, उनको सिखाया, खाने का अदब बताया। मालूम यह हुआ कि बच्चों की तरबियत बच्चों ही से की जाती है। इसी तरीके से हमारे असलाफ बच्चों की तरबियत के हवाले से अब्दुल मलिक बिन मरवान का कौल बड़ा मशहूर है। हमारे असलाफ में अब्दुल मलिक बिन मरवान का कौल बहुत मशहूर है तरबियत के हवाले से। वो कहते हैं कि 7 साल तक बच्चों को लाड और प्यार करो, 7 साल तक अपने बच्चों के साथ शफकत, मोहब्बत, लाड प्यार करो 7 साल तक, और उसके बाद 14 साल तक, यानी 8 से लेकर 14 साल तक क्या करो, बच्चों को अदब सिखाओ, तरीका सिखाओ, दीन सिखाओ। और उसके बाद 15 से लेकर 21 साल तक क्या करो, उनको अपने साथ रखो, अपनी निगाह में रखो, अपनी नजर में रखो, मुहासबा करो, उससे पूछो किसके साथ थे, लेट क्यों आए, कहाँ थे, नमाज पढ़े कि नहीं नमाज पढ़े, मुहासबा करो, एहतसाब करो, नजर रखो, अपने साथ रखो। इस नहज पर अगर औलाद की तरबियत की जाए तो यकीनन ये औलाद हमारी आंखों की ठंडक बनेगी। इसी तरीके से बच्चों को नमाज की तालीम देना, नमाज के लिए जगाना, नमाज की तालीम देना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब बच्चा 7 साल का हो जाए तो उसे नमाज का हुक्म दो, और जब 10 साल का हो जाए, 10 साल पहुंचने पर अगर नमाज नहीं पढ़ता है, उसकी पिटाई करो, मारो उसको, मारना है उसको। माँ बाप ये सोचते हैं कि अभी तो बच्चा है, सो रहा है, सोने दो, ये समझो कि ये सो रहा है, कल यही औलाद हमारी निगाहों के सामने जहन्नम में घसीट कर डाली जाएगी, क्या ये पसंद होगा, क्या ये हमें गवारा है, दुनिया की तकलीफ को हम बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है, क्या उस तसव्वुर को अपने सामने नहीं ला सकते कि अगर ये औलाद बेनमाजी है, दीनदार नहीं है, दीन पर नहीं चल रही है, तो कहीं ऐसा ना हो कि यही मेरी औलाद जहन्नम का लुकमा बन जाए। सोचो कितनी बड़ी मुसीबत होगी अगर यहां इस दुनिया में बेटे को अगर ठोकर लग जाए, थोड़ा सा जख्म आ जाए, थोड़ा सा दर्द आ जाए, थोड़ी सी बीमारी आ जाए, माँ बाप बेकरार हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, उनकी नींद हराम हो जाती है, और बच्चों की शिफा याबी के लिए लंबी लंबी दुआएं करते हैं, और फिर उनके लिए दवा इलाज के लिए कहां कहां ठोकर खाते हैं, पैसा नहीं तो उधार लेते हैं, और फिर अगर आखिरत की नाकामी हो रही है, बर्बादी हो रही है, हम बेखबर हों, ये बहुत बड़े अफसोस का सौदा है, ये बहुत बड़े खसारे का सौदा है। तो अपनी औलाद को नमाज की तालीम दें, इसी तरीके से अपनी औलाद को आखिरत का खौफ दिलाएं, इसी तरीके से अपने बच्चों को दीनी तालीम से आरास्ता करें, उनको दीन सिखाएं। और बच्चों की तरबियत के हवाले से एक अहम उसूल ये है कि घर में दीनी माहौल पैदा करें। हम तो दीन पर अमल नहीं करते, लेकिन फिक्र है कि मतलब इनको सुधारा जाए, हम खुद सुधरे नहीं, हम सिगरेट पी रहे हैं, शराब पी रहे हैं, नाफरमानी कर रहे हैं, और अपनी औलाद को तरबियत कर रहे हैं, ऐसी तरबियत नहीं होती है।
अगर हम अपने बच्चों के सामने खुल के गुनाह कर रहे हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी कर रहे हैं और ये तवक्को रखते हैं कि हमारी औलाद सुधरेगी, ऐसा कयामत तक नहीं हो सकता है, ये नामुमकिन चीज है। तो हमें अगर अपने बच्चों को सुधारना है तो खुद सुधरना पड़ेगा, अपनी इसलाह करनी पड़ेगी, घर का माहौल अच्छा रखना पड़ेगा, घरों में नमाज की पाबंदी, जिक्र अस्कार की पाबंदी, तिलावत की पाबंदी ये जरूरी है, इसका असर औलाद पर होता है। इसी तरीके से बच्चों को, बच्चों के हक में, औलाद के हक में दुआएं करना, माँ बाप की दुआ औलाद के हक में कबूल होती है, माँ बाप की दुआएं औलाद के हक में कबूल होती हैं, लिहाजा माँ बाप दुआ करें उनकी, उनके मुस्तकबिल के लिए, उनकी दीन दुनिया और आखरत की कामयाबी के लिए दुआएं करें उनके लिए। अल्लाह तबारक व तआला माँ बाप की दुआओं को कबूल करता है औलाद के हक में। तीन ऐसी दुआएं हैं जो रद्द नहीं होती, उनमें से एक नंबर की दुआ यह है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दावतुल वालिद, वालिद की दुआ, अब वालिदैन की दुआ अपने माँ, अपने बच्चों के हक में, अपनी औलाद के हक में यह कबूल होती है। इसी तरीके से माँ बाप कभी भी अपने बेटों से नाराज होकर, बच्चे हैं गलती करेंगे, कभी नाराज होकर के उनके हक में बददुआ ना करें, बददुआ ना करें। जैसे दुआएं कबूल होती हैं, बददुआ भी रंग दिखाती है, बददुआ भी कबूल होती है, बददुआ भी असर दिखाती है। बददुआ की तासीर ये कि अगर कोई गुनहगार आदमी बददुआ करे वो भी कबूल हो जाती है, ये दुआ बददुआ की ताकत है। इसी तरीके से औलाद की तरबियत के हवाले से एक बहुत अहम चीज है, वो ये कि बच्चों को हलाल गिजा खिलाई जाए। अगर हम अपने बच्चों को हराम खिला रहे हैं, सूद खिला रहे हैं, नाजायज माल खिला रहे हैं, इससे औलाद बिगड़ती है, नाफरमान बनती है। अगर औलाद को सही गिदा खिलाई जाए, पाक और हलाल गिदा खिलाई जाए, तो फिर ये औलाद सुधरती है, सवरती है, निखरती है और अपने माँ बाप का मुती और फर्मबरदार होती है। एक बात हमेशा याद रखना चाहिए तरबियत के हवाले से, वो ये कि तरबियत की जिम्मेदारी ऐसा नहीं है कि आज हमने तरबियत कर दी, मामला खत्म हो गया। ये कोई तरबियत का महीना नहीं है कि तरबियत आज के महीने में हो गई, अगले महीने छुट्टी है। तरबियत एक सिस्टम है, एक निजाम जिंदगी है, कैसे जिंदगी गुजारना है, बाप की जिम्मेदारी है कि वो मरते दम तक वो तरबियत का काम करता रहे। तरबियत के लिए ऐसा नहीं कि 7 साल की उम्र है, हमने नमाजी बना दी, तरबियत खत्म। तरबियत की जिम्मेदारी माँ बाप के ऊपर मरते दम तक ये जरूरी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलातु वस्सलाम दुआएं करते थे, वज्रुबनी व बनिया अन नअबुदल असनाम, अल्लाह मेरी औलाद को और मुझे बुतों की पूजा से दूर रख, शिर्क और कुफ्र से महफूज रख। दुआएं कर रहे हैं, क्यों दुआ कर रहे हैं? क्योंकि तरबियत की जिम्मेदारी ये हमेशा के लिए है, मरते दम तक के लिए, जब तक की सांस आ रही है, जब तक जिस्म जान है तब तक तरबियत करनी है। ऐसा नहीं है कि बच्चा है तो तरबियत है और हमारी निगाहों में अगर बच्चा बड़ा हो गया, जवान हो गया, हम बूढ़े हो गए, अब तरबियत कौन करेगा? देखो, बच्चा बच्चा रहता है, बाप बाप रहता है, गरचे बाप की जिंदगी में बच्चा बूढ़ा हो जाए, बाप की जिंदगी में बच्चा बूढ़ा हो जाए, फिर भी वो बच्चा बच्चा ही है और वालिद की जिम्मेदारी तरबियत की बाकी है। देखिए, हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने बेटे की तरबियत के लिए और अपने बच्चों को सिखाने के लिए आखिरी सांस तक उनको समझाया, कहा जब सैलाब आया, तूफान आया, अल्लाह का आजाब आया, कहा आ जाओ कश्ती में सवार हो जाओ, हमारे साथ हो जाओ और इन काफिरों के साथ मत रहो। या बुनैया कब माना वाला तकुम माल काफिरीन, ऐ मेरे बेटे कश्ती में बैठ जाओ, कश्ती में सवार हो जाओ और काफिरों में से ना हो जाओ। बेटा ना फरमानी पर अड़ा रहा और अल्लाह के अदाब का लुकमा बन गया। आखिरी सांस तक हैते नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे को सुधारने और संवारने के लिए फिक्रमंद थे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम मरते वक्त, मर्जुल मौत में, जब रूह का वक्त, रूह कब्ज करने का वक्त आ रहा है, उस वक्त हैते याकूब अलैहिस्सलाम अपनी औलाद को जमा करके ये पूछते हैं, बताओ तुम मेरे बाद किसकी इबादत करोगे, किसकी इबादत करो, बताओ। अहदो पैमान लिया, नसीहत की और कहा, बच्चों ने कहा हम तुम्हारे माबूद की और तुम्हारे आबाओ अजदाद के माबूद की, इब्राहिम इसहाक और याकूब के माबूद की, खालिश तौहीद पर हम कायम रहेंगे, तौहीद पर कायम रहेंगे, अल्लाह की बंदगी करेंगे, शिर्क और कुफ्र से हम बचेंगे। याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी जिंदगी के आखिरी लम्हात में अपनी औलाद की तरबियत कर रहे हैं।
बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हमने अपनी बेटी की शादी की, बेटे की शादी की, तरबियत का सिस्टम खत्म हो गया। नहीं, वो हमारी बेटी है, वो हमारा बेटा है, उसकी तरबियत जब तक हमारे अंदर सांस बाकी है तब तक हमको तरबियत करना है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो अपनी बेटी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा की शादी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की, और एक सफर में थे। शादी के बाद हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का हार गायब हो गया और उनसे गलती हो गई, और उनकी वजह से लोगों को बड़ी तकलीफ हुई, और हार गायब हो गया तो लोग परेशानी में पड़ गए, पानी नहीं है इधर इधर और मुसीबत है। अबू बकर सिद्दीक आए और फौरन अपनी बेटी को डांटा और फटकारा, कहा क्या मामला है, इतनी सुस्ती इतनी काहिनी कि हार गायब हो जाए और उनकी कमर में कचोका लगाया मारा। शादी हो चुकी है, उम्मुल मोमिनीन बन चुकी है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चहेती बेटी है, चहेती बीवी है, लेकिन उसके बावजूद भी आप देखिए कि अबू बकर सिद्दीक बाप है, तरबियत का पावर देखिए कि बाप बाप होता है, बेटी बेटी है, बच्चा बच्चा है, चाहे वो जिंदगी में बेटा बूढ़ा ही क्यों ना हो जाए लेकिन तरबियत का जो फरीजा है वो खत्म नहीं होता है। अगर हम अपनी बच्चों की सही तरबियत करते हैं, उनका हक अदा करते हैं, उनको दीनदार बनाते हैं, यही औलाद हमारे लिए जीनत है, आंखों की ठंडक है, यही हमारा सरमाया है, बुढ़ापे का हमारा सहारा होगा और यही हमारे लिए जखीरा आखिरत होगा। लेकिन अगर याद रहे हमने अपनी बेटियों की अगर सही तरबियत नहीं की तो इज्जतें नीलाम होने में वक्त नहीं लगता है। माँ बाप अपनी इज्जत बनाने में, अपना नाम कमाने में, अपने घर और खानदान की इज्जत को बनाने में बरसों मेहनत करते हैं, बरसों अखलाक के फरीदे पर कायम रहते हैं, लेकिन बेटा नाफरमान हो गया, कोई ऐसी हरकत कर लिया, बाप सर झुका के चलता है। बेटे के बिगड़ने की वजह से बाप खुल करके निगाहों में निगाह मिलाकर बात नहीं कर सकता, उसकी इज्जत नीलाम हो चुकी है। अगर हमने अपने बेटों की और अपनी औलाद की सही तरबियत ना की, यही औलाद हमारे लिए बदनामी का सबब इस दुनिया के अंदर भी होगी और हमारी रुसवाई और बर्बादी का सामान आखिरत के अंदर भी होगी। और याद रहे, तरबियत के हवाले से बहुत अहम नुक्ता यह है कि हम अपनी औलाद के लिए फिक्रमंद हों, उनको दीन सिखाएं, अकीदा सिखाएं, और उनकी तालीम का बंदोबस्त करें, और उनकी सेहत का ख्याल रखें, और उनको अपनी औलाद के साथ जो सलूक होता है, जो शरीयत बताया गया है, वो सलूक हम अदा करें तो हमारी ये आंखों की ठंडक होगी, वरना ये हमारी औलाद हमारे लिए उबाले जान बन जाएगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमको, आपको और सारे मुसलमानों को नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, दुनिया में जब तक जिंदा रखे ईमान और तौहीद पर कायम रखे, और जो हमारा खात्मा हो तो ईमान की हालत पे हो, और हम सबको दुनिया में जब तक बाकी रखे तौहीद باقی رکھتے ہیں ہمارا خاتمہ و ایمان کی حالت بھی آمین یا رب العالمین اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم لسان المسلمين فاستغفروه انه الغفور الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا